क्या औरतों के अधिकार छीने गए हैं? इस देश की महिलाएं आपको माफ नहीं करेंगी। असली कंट्रोवर्सी था एक बिल, डिलिमिटेशन। तो इसको जानने के लिए हम समझते हैं ये बिल। पार्लियामेंट्री सीट डिस्ट्रीब्यूशन आखिरी के 50 साल से इंडिया में नहीं बदले गए हैं। दैट मीन्स लोकसभा सीट्स आर स्टिल बेस्ड ऑन 1971 सेंसस। तो सीट रिडिस्ट्रीब्यूशन को 2026 तक फ्रीज कर दिया गया था वाया द 84th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, पॉपुलेशन कंट्रोल करने वाले स्टेट्स को पेनाल्टी से बचाने के लिए। तो ये बिल 2026 से पास क्यों नहीं हुआ? जितने भी हाई पॉपुलेशन स्टेट्स हैं जैसे कि उत्तर प्रदेश और बिहार, इन सबको ज़्यादा सीट्स मिल रहे थे व्हेन कंपेयर टू द सदर्न स्टेट जैसे कि तमिलनाडु। पर इस बिल से सबसे ज़्यादा फायदा बीजेपी को होते हुए दिख रहा था। जैसा कि हम जानते हैं उत्तर प्रदेश में 80 सीटें हैं। अगर ये सीट्स बढ़ती डिलिमिटेशन बिल पास होने के बाद तो ये सीट्स 80 से 100 हो जाती एंड सदर्न स्टेट्स जो कि अपने पॉपुलेशन को कंट्रोल कर रहे हैं उनके सीटें कम रह जाती क्योंकि डिलिमिटेशन इज पॉपुलेशन बेस्ड। तो सबसे ज़्यादा नुकसान होता केरला और तमिलनाडु को। ये एक रीज़न था जिसकी वजह से सदर्न लीडर्स इस बिल को अपोज कर रहे थे। इंडिया में करंटली 543 सीट्स हैं, पर इस बिल के आने के बाद ये 750 को भी क्रॉस कर सकता था। अब जो ये 33% वुमेन्स रिजर्वेशन लॉ पास हुआ था, इसमें 2 कंडीशंस थे। पहला सेंसस और दूसरा डिलिमिटेशन। मतलब वुमेन्स रिजर्वेशन तब तक इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता है जब तक कि सीट्स को रीड्रॉ ना कर दिया जाए। तो डेमोग्राफिक्स तो चेंज हो गए पर सीटें वहीं 1971 वाली रखी गई हैं। डिलिमिटेशन टेक्निकल लग सकता है पर यही डिसाइड करेगा पावर किसके पास होगी।